अस्सलाम वालेकुम। ये एक बंदा लेके आया है, ये ऑन होता है लेकिन काम नहीं कर रहा है। तो किसी भाई को पता होता है कि ये भाई क्यों नहीं काम कर रहा है। ऑन तो हो रहा है, जल्दी लड़ो बटन वाली स्विच ना ऑन खत्म ऑफ तो हो रहा है, लेकिन इसके टायर नहीं घूम रहे हैं। ऑक्सीजन तो के रवान ने। क्या वजह हो सकता है, मैंने पहली बार खोला है। तो अगर किसी को पता है तो कमेंट में लाजमी भगवान से ज्यादा देगा मुझे।